ओए मुन्ना, ये सुबी मैं चलाऊंगा। ओए ये देख, ये व्हाइट कलर का एसयूवी मेरा है। ओए हे भैया, तो ठीक है भैया, अभी चला लेना भैया। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है भैया। ओए मुन्ना, तुझे क्या फर्क पड़ेगा मुन्ना? ओए ये गाड़ी तो मेरा है। ओए अरे देख भैया, ये गाड़ी तो मेरा है। आपने तो मुझसे उधार लिया है। हे सिंचन, तुमने सही कहा सिंचन। भैया उधार लेकर बड़ी बड़ी बातें बोलता है। ओए सिंचन, मैंने कब तुझसे उधार लिया? ओए ये गाड़ी तो मेरा है। ओए अरे देख भैया, आप तो भूल के, ये गाड़ी तो मेरा हो गया था ना। ओए सिंचन, चुप कर सिंचन। ओए हे भैया, आपसे बड़े बड़े बातें करते हो भैया, और कुछ काम का नहीं करते हो भैया। अरे जैक भैया, ऐसा क्यों बोल रहे हो? ये गाड़ी तो सिंचन का है, हमें सबको पता है। ओए लेडी सिंघम, चुप कर लेडी सिंघम, तुझे ठोक दूंगा।